अभिलाषा किचन ब्लॉग में आपका स्वागत है। और आज सुबह सुबह मैंने सोचा आप लोगों को वीडियो शूट कर दूं। तो सुबह सुबह देखिएगा किस तरह अच्छा लगता है। दरवाजे में काफ़ी ठंडी हवा लगती है और यहाँ पे सफाई कर्मचारी सफाई में जुटे हुए हैं, सब सफाई कर रहे हैं, सुबह सुबह से लग गए हैं। और यहाँ पे बच्चे भी जाने लगे हैं स्कूल, बसें आती हैं और बच्चे स्कूल जाते भी हैं। और सुबह मैंने अपना दरवाज़ा पानी से धुल लिया है। और कहते हैं दरवाज़ा ज़रूर सुबह से धुलना चाहिए, झाड़ू लगाएं और सुबह से रोज़ दरवाज़ा धुलें। और हमने अपनी बगिया से फूल भी तोड़ रहे हैं, तो काफ़ी फूल मिल जाते हैं सुबह सुबह। और ये विष्णु पुराण फूल हैं और हमारे बगिया में विष्णु भगवान को ये बहुत प्रिय रहते हैं, तो ये भी हमारे बगिया में खिलते हैं। और ऐसे सफ़ेद कलर के भी होते हैं तो वो भी खिलते हैं, तो आज खिले नहीं हैं तो हम फूल भी तोड़ लाए हैं। तो हमें काफ़ी फूल मिल जाते बगिया में। गुड़हल के छोटा सा पेड़ लगाया था और इतना बड़ा हो गया है कि मुझे रोज़ फूल मिलने लगते हैं पूजा के लिए। तो हमारी सुबह की पूजा संपन्न हो गई है और अब जा रहे हैं हम गार्डन में। तो वहाँ भी हम तुलसी का पेड़ रखे हुए हैं, केला का रखे हैं। तो केला और तुलसी महारानी की पूजा करेंगे गार्डन में, क्योंकि केला मेरा 10 साल से उसमें लगा हुआ है गमले में, तो वहाँ जाके भी हम पूजा करेंगे अब। और अब बनने लगी है चाय। तो चाय मेरे मेजरमेंट से बनाए, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो 1.5 कप पानी डालें, 1 चम्मच चाय पत्ती, 2 चम्मच चीनी डालें। तो 2 कप के लिए 2 चम्मच चीनी, तो परफेक्ट चाय बनेगी इससे। अब इस समय काफ़ी खांसी जुकाम चल रहा है, तो उसके लिए हम थोड़ी सी तुलसी पत्ता लेंगे और इस तरह से हाथों पे मिसील करके, और ये आराम से इजी तरीके से इस तरह से टूट जाएंगे। देखिए थोड़ा महीन करके मैंने इसमें वो डाल दिए हैं। थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा डाल दें और 5-6 लौंग ले लें, 2 काली मिर्च ले लें, नहीं सॉरी 2 लौंग ले लें, 5-6 काली मिर्च ले लें और बढ़िया से कूट करके और इसी में डाल देंगे। अदरक भी डालें और बढ़िया अच्छे से इस पानी को खौला लें, मतलब काढ़ा सा बन जाए। और फिर इसमें डाल देंगे हम 1 कप दूध, आधा कप और डाल दिया और बढ़िया से खौला करके तो लीजिए गरम गरम और बहुत ही टेस्टी चाय बनके तैयार है। तो एक बार मेरी मेजरमेंट से चाय बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो देखिए 2 कप बची है, 1 कप ये छनक गई है, तो 2 कप बची है, तो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो एक बार ज़रूर बनाएं। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।